चेक किया ना जी पानी को पुल नज़र आना पे कोई पुल शोल नज़र नहीं आने पानी फिर चढ़ आया तो ये हूँ इतना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सारे ना ठीक हो, उम्मीद करना ठीक हो। सो खैर हो सी जी जनाब, आज बड़ा ही बेहतरीन मौसम, बारिशां गलियां रौनक ही रौनक, बारिशां बड़ा फिट मौसम बनया पाया। मैं क्या करा इधर जब इधर चक्कर मारा भूमि बुद्ध हो रही है तो जरा जुलने भूमि का मूँह छू तकने पहले तो केपता पानी पूनी चढ़े हुए छोड़ के देखने कोई नहीं जी, फिलहाल कोई पानी शानी कोई नहीं, कोई भी कोई नहीं, ठीक है क्ले और कट है याद है। पास इतनी बारिश ही नहीं हुई है कि पानी आवे यार, ते याद बारिश हुई बने उठने पहले ही पानी निकल गया, क्योंकि 10 तो बजने पे पता नहीं हो इतनी बारिश हुई है, न लंघा जाता है न टापा जाता है। मिलने में हम भूमि को तकने के सुरताल के निज़ाम के यसिंग प्रसिंग बहुत ही फिट मौसम के साथ जी आज नहीं आज बड़ा बेहतरीन के मौसम शौसम बादल शादल पुरसकून माहौल है। अपना स्कूल 10 साल इत्थे ही गुजारे, बड़ा बेहतरीन माहौल है जी, ग्रां चमक दमक रहा। भूमि इज कमिंग, भूमि आया है। हाय ब्यूटी गर्ल्स, क्या हाल है आपके? ब्यूटी गर्ल्स अच्छा जाको दी मां कौन तक रहे तू ब्यूटी गर्ल्स ओ फिलहाल असी बैठे हैं, बड़ा सोहना मौसम, बड़ी हवा शा, बड़ा निज़ाम, बड़े पत्तर शत्तर हिले पे। भूमि जी दसो जी फिर। ओ एंजॉय आज मौसम है। भूमि यार आपकी बहुत याद आ रही है, आई मिस यू। आप कब आओगे? तो कल पिंडी हम गए थे आपके पास, नाश्ता भी किया है, तो थोड़ी थोड़ी उर्दू मारते हैं और थोड़ी थोड़ी पटवारी भी मारते हैं। क्या ख्याल है आपका? मैं तो सीधी सीधी पंजाबी बोलो जी, क्यों जी सीधी सीधी पंजाबी मारो, कोई बिच दली मारो ही ना जे रोला क्यों बढ़ाओ। वैसे मौसम आज बड़ी चसन है जी, मौसम पिंडियां नहीं क्योंकि सील चढ़ी है आज। चाह के साथ थोड़े से बतौरे हों तो अपनी मदा है, और ना थोड़ी चटनी हलाल वाली चटनी, वो चटनी नहीं हलाल वाली चटनी। अभी हमारा मोटरसाइकिल पंचर हो गया है, अब दली मोटरसाइकिल पंचर ला दे। नहीं होना बंदा वो दूरी तरह ला नहीं ओए। अभी हम जा रहे हैं जी, मैं और भूमि देखने को जा रहे हैं जी सील तकड़े जुले हैं। अभी पानी का कितना चले है कि हिसाब किताब इतने पहुँचने हूँ कि हिसाब किताब हूँ अस निकल पे हाँ। रास्ते में हम चलते हुए इस मसले तो असाने कराएं जो कोई बंदा गल नहीं करना, हालांकि मेन रोड है, ठीक है चक्री रोड मलाने रोड है, एक ग्रां तो नहीं है, मूरत ग्रोट है, प्राचा वे अगे पीछे बहुत ग्रान हो, पर इसका मामला कोई ना भाई कोई तवज्जो नहीं देना, ठीक है पानी चढ़ गया जी, ठीक है पानी आप लै जी, गलत नहीं है। बड़ा जी रोले ही रोले ग्रां ना असाने रोड बने मुर्दी मोड़ वाला, तो ना ही असाने जान छुटे। क्यों जी तुसी क्यों दसने जी? मैं जाना जमया ना जाना जमया ना ये जा रोड है जी तक है जी, खड्डे है जी, पानी ये है जी मामला तक है, पर होना के पता नहीं बुढ़े हो सन लगना है जी तक सा। एक तो सीधा पानी खलना है तो खड्डे पानी पानी कोई हाल नहीं है, रोड पट्टे आ ठीक है, कोई मामला हाल नहीं तो लग में लग ये कोई पता नहीं कैसे खड्डे तले कैसे कितना बड़ा खड्डा हो जी, मोटरसाइकिल डम कर वजे मोटरसाइकिल सो मामला चलने एक रोड पे वो धूप कि जगह खड़ो गए। गौर करना चाहिए इन्होंने इस मसले से, और कोई नहीं चलो रोड खड़ा गौर करना चलना ही है। रोड बंदा चुपे ना जब खोले तो बाहर ही बंदा ना चढ़ सके। मैं आना जी इतना पानी बल्ला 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 क्या ही बात है, चेक करो जी ये तो अजे दूर उची जगह है तो घट नजर आना पाया, थोड़ा थले जोल टकाने तो भी कितना पानी है इतने, इतों गड्डी के जो किश्ती भी होने लाओ किश्ती पट के गए जो बड़ा रोला नहीं सको तले किस्म ने रोले। ओ चेक करो पुल शुल हूँ फिलहाल जड़ा है मैंने कोई नज़र नहीं आना वे पुल कि जगह पे कख पता को नहीं, बस ज़रा ज़रा पता पर लगना भी इस जगह पुल है, ये कोई पता नहीं किसी टाइम पानी ज़्यादा हो जाए किसी टाइम घट हो जाए कितने ओ पानी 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 पानी
बहु मन के पानी पाले पारे दे पार ही रह गए दरारे रह गया सब वैसे अंगुल हो गए वो कुछ है तरमी नहीं पीवा नया मार शाज नहीं है कोई और शायद सोना सी जबरात ओ किश्ती आ गई जी आ गई ओ पार किश्ती मिश्ती आ गई किश्ती मिश्ती को जाइए मैं जी इतने मोड़ पैना चाहिए दबा के पानी जोर करना है जगह पहला तो नहीं लो लगा थले पानी पानी